दर्शकों ब्रेक तो बाद तुहाडा सब दा भरपूर स्वागत है। सो सैकंड वाले सैगमेंट दे विच आपां गलबात कीती कि भारत अते चीन विचकार जो स्थिति है वह जंग वर्गी बनती नजर आ रही है। सो थर्ड वाले सैगमेंट दे विच आपां गलबात करन जा रहे हैं कि किस तरह भारत सरकार ने तबलीगी जमात नाल संबंधित बाहरले देशों विच रहण वाले 2500 तों ज्यादा मुसलमाना ते 10 साल लई भारत दाखले ते पाबंदी लगा दी है। इस उपर विचार चर्चा करन जा रहे हैं। इसे ही सैगमेंट दे विच आपां कल्लू काड़े नाल संबंधित जो लिखता सानू ब्राह्मण हुईयां ने उस बारे आपां गलबात करांगे। सो असी चाहांगे कि तुसी साडे नाल इसे तरह ही बने रहना। देखण सुन लिया लिखण लई तुहाडा सब दा बहुत बहुत शुक्रिया जी। राज साहब की विचार ने देखो भारतीय हाकम एक पासे नाजियां दे एजेंडे ते कम कर रहे ने जी। बेशक नाजी आइडियोलॉजी जर्मन दे विच प्रफुल्लित हुंदी है और जम्मू कश्मीर दे विच इना दे जेड़े टैक्टिक ने इना दी व्योंत बंदी है वो इजरायली मॉडल दी है मसाद दा मॉडल फॉलो कर रहे ने जी। पर पॉलिटिकली ए किते ना किते जेड़ा विंस्टन चर्चिल दी ए सेइंग कि जेड़े क्राइसिस हुंदे ने वो अपॉर्चुनिटी भी हुंदी है इस दे उत्ते भी वो अमल दरामद कर रहे हैं। तो जाहिर है कि भारत दे विच इस वेले जेड़ी चर्चा नू इना ने पॉलिटिकली या अपने मीडिया राही तां दबाण दी कोशिश कीती है पर वो बाहर आ रही है कि किवें चाइना ने 60 स्क्वेयर किलोमीटर तो ज्यादा टेरिटरी भारत दी उस खेत्र दे विच जेड़ा बिल्कुल डिस्प्यूटेड टेरिटरी नहीं सी इना दा एरिया वजदा सी जिहदे लई इना ने 1962 दे विच उत्थे रेजिस्ट कीता सी उस नू उहनां ने काबू कर लिया अपनी पूरी उहनां दी जिहड़ी है वो हथियारबंदी और पूरी फौज 10,000 दे करीब आके बैठी है हैवी वैपनरी है। ਹੁਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਭਾਵੇਂ ਅਜੇ ਉਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਕੇਸ ਵੀ 2 ਲੱਖ ਨੂੰ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਤੂਫਾਨ ਬੰਗਾਲ ਔਰ ਉੜੀਸਾ ਚ ਆਇਆ ਹੁਣ ਕੱਲ ਮਸੀ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਬਚਿਆ ਬੰਬੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਈਕਲੋਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਈਵਨ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਪ੍ਰੋਮੀਨੈਂਟ ਬਾਈਸਾਈਕਲ ਜੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਸ਼ਾਇਦ हीरो सी साइकल ਉਹਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ 50 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 12,000 ਸਾਈਕਲ ਰੋਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ ਕੱਲ ਪੂਰੀ ਸਟੋਰੀ ਸੀ ਕਿ 10,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਕਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਕਨੋਮੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਈਵਨ ਮੂਡੀ ਜਿਹੜਾ ਰੇਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਕੂੜ ਕਬਾੜ ਦੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੀ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਬੇਚੈਨੀ ਹੈ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2-3 ਕਰੋੜ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਤੇ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਮਰ ਅੱਜ ਈਵਨ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਦੀਆਂ ਡਾਕਟਰਸ ਔਰ ਨਰਸਿਸ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਾਫ ਉਹ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੈਸਟ ਕਿੱਟਸ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਇਨਫੈਕਟਡ ਨੇ। ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਆਨਸਰ ਦੇਣ ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅਕਸਰ ਦੁਹਰਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪੈਟਰੀਓਟਿਜ਼ਮ ਇਜ਼ ਦਾ ਲਾਸਟ ਰੈਫਿਊਜ ਆਫ ਸਕਾਉਂਡਰਲਸ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੇਈਮਾਨ ਠੱਗ ਬਦਮਾਸ਼ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਫਿਰ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੱਚ 'ਚ ਵੜ ਜਾਣ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਔਰ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਜੰਗ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਸੇ ਲਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਉਸ ਪਾਸੇ ਚਲਾ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਵੈਪਨ ਹਿੰਦੂ ਤਵੀਆਂ ਨੇ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਹੈਰੈਂਟ ਹੈ ਆਰਐਸਐਸ ਦੀ ਹਿੰਦੂ ਹਿੰਦੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਸਲਾਮ ਔਰ ਇਸਾਈਅਤ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਕੱਢਣਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿੱਖਾਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਜੈਨੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੈਥ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂ ਡੈਥ ਐਮਬਰੇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸ ਸਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪਾਵਰ ਹਥਿਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਵੈਪਨ 2002 ਚ ਗੁਜਰਾਤ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਕਰਕੇ ਮੋਦੀ ਨੇ CM to PM ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਔਰ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਉਹੀ ਬਿੱਲਾ ਰੰਗਾ ਕਾਤਲ ਜੋੜੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ 2014 ਚ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਰ ਅਕਵਾਇਰ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਅਗਲੇ 5 ਸਾਲਾਂ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਹਿੰਦੂਤਵੀ ਏਜੰਡਾ ਉਹ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਰਾਹੀਂ ਬਾਬਰੀ ਮਸੀਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਕੰਟਰੋਲ ਲੈਣਾ ਹੋਏ ਲਿੰਚਿੰਗ ਹੋਣ
गौ माता की गल हुए लव जिहाद फलाने टिमके सारे उन्होंने एंटाई कन्वर्शन लॉज ये खड़े करके उन्होंने जिस अंदाज ईवन हुण हरियाणा वर्गी स्टेट जिथे इन्हों का जबरदस्ती कन्वर्शन चल रही है मुसलमाना नूं हिंदू बना रहे ने पिंडां दे विच उन्हां दा कोई मर जांदा उन्हूं जबरदस्ती कहंदे ने फूको इन्हूं और मंदरां च लिजा के गऊ मूत्र दा उन्हां नूं पिया के कहंदे ने तुसीं हुण हिंदू हो गए हो उन्हां दे ग्रेव यार्ड्स दे उत्ते कब्जा करके कब्रस्तानां दे उत्ते गऊशाला खोल रहे ने सो यह पाठ तो चल ही रहा है और इस वेले जदों के मोदी सरकार आंसरेबल होनी चाहिए है लोगों नूं कि भाई कोविड-19 लॉकडाउन की तुसीं गल कीती बड़े उन्हें अपनी छाती चौड़ी करके कहा कि जी महाभारत की लड़ाई 18 दिन में जीती गई थी और हमारे पास 21 दिन है हम 21 दिन में जीतेंगे तो हालत यह है कि 2.5 लाख नू केस पहुंचने नू हो गए ने और उसका स्प्रेड हो रहा है जो लेबर का हाल किया है जो इकोनमी का हाल है सो इन्होंने उही इन्होंने स्कॉन्डरल्स ने अगेन उही राह लभ्या मुसलमाना की खिलाफत है सिखा दे लई असीं गल करके हटे हैं कि जून 84 दे घल्लूघारे दी याद भी ना करन देण नूं इन्होंने किवें प्रेशराइज करके इंस्टाग्राम ते ट्विटर ते और बाकी जिहड़े हैशटैग वो ब्लॉक करवाए पिछले 3 महीने तो जिहदे च इवन सिख लफज भी जिहड़ा उहनूं भी उन्होंने एक कंप्लेन मास कंप्लेन कीतियां होणगियां उन्होंने कहा जी सिख दहशतगर्द हुंदा उह भी ना जिहड़ा हैशटैग जो कढ दित्ता है एक पासे तां उन्होंने अपना यह काम जारी रखिया पर मुसलमान क्योंकि उन्होंने विजिबल टारगेट ते ने उन्होंने स्ट्रेंथ है एंटाई मुसलमान होना हिंदू तो भी खुश होंगे ने वोटा का राह पदरा होंगे बिहार और दूसरिया कुछ असैम्बली चोणा भी होनिया ने और जिहड़ी अज खबर प्रोमिनेंटली आई कि इस सारे क्राइसिस जिहड़ा उन्होंने जिदे ते एक्ट करना दस्सिया कि भाई अज होम अफेयर MHA जिहड़ी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है जिहदा इंचार्ज अमित शाह है उन्हें यह ऐलान किया कि असी 2500 वो मुसलमान जिन्हों का संबंध तबलीगी जमात नाल है उन्होंने भारत दाखले ते अगले 10 साल लई पाबंदी ला रहे हैं और ये जड़े 2500 तो ज्यादा 2550 जड़े ने उन्हों का संबंध जिन्हों 40 देशों चो आए हुए लोग सी और उन्होंने देशों के बीच अमरीका है यूके है फ्रांस है आस्ट्रेलिया रशिया चाइना इंडोनेशिया और ये बहाना ये लाया गया जी ये टूरिस्ट वीजे ते आए लेकिन ये इत्थे तबलीग कर रहे सी मिशनरी एक्टिविटीज कर रहे सी और इन्हां ते 10 साल दे लई असी पाबंदी ला रहे हैं ताकि इन्हां नूं ये सबक होए हुण देखण वाली गल ये है ये ठीक है कि तबलीगी कोई पोलिटिकल नहीं ने ये भी ठीक है कि भाई इस्लाम दे विच रौ रीत की है उन्हों भी प्रचार दे रहे पर ये जिहड़े 40 देशों तो भारत च आए वो भारत दे विच प्रचार तो नहीं सी कर रहे इन्हां दा उत्थे जिहड़े इकट्ठ हुंदे ने इवें ही है जिवें कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुंदी है जां असीं इत्थे कोई इंटरनेशनल गैट टूगैदर सदीए जिथे जिहड़ा जिहड़ा देशां च सिख बैठे ने उन्हां नूं इनवाइट करिए वो 2-3 दिन अपनी अटेंड करन जां जिन्ना भी उस पीरियड शायद इन्हों का हफ्ते का आंदा और चले जाए हूँ मकसद इन्हों का यह है कि भी और ये इसके बावजूद कि किवें UAE ज सऊदी अरेबिया जहाँ दिया राजकुमारियां ने इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज चुकी पर इन्होंने उन्होंने मैनेज कर लिया जिहड़ी OIC की मीटिंग सामने आया कि जदों इस्लामोफोबिया वाला पार्ट के उत्ते भारत को टारगेट करने की लाइन पाकिस्तान ने ली तो मालदीव्स अगे हो गया नहीं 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 उत्थे तो 2-20 करोड़ रहिंदे ने कुछ नहीं है और सऊदी अरेबिया और UAE चुप करके बैठे रहे उन्होंने इधर वे कोई लाइन नहीं लाई सो इन्हां दा हौसला वध गया उन्होंने कहा जी हुण अपने लोगों नूं कुछ तो दिखाना है उन्होंने कहना जी आई ने तबलीगी और जिहड़े इस वेले खुद कन्वर्शन कर रहे ने जबरदस्ती मुसलमाना दी वो ये प्रभाव देना चाहुंदे ने कि ये जिहड़े बाहरों आउण वाले सी ये कन्वर्ट करदे सी और असीं इन्हां नूं रोक दित्ता है सो ज़ाहरा तौर ते ये इन्हां स्कॉन्डलर्स दा रिफ्यूज है एंटाई मुसलमान लाइन दे विच वड़न दा और हुण इहनूं इस्लामिक मुल्क किवें लैंदे ने जिवें असीं मलेशिया दी गल कीती सी वो अपना पाम ऑयल वापस वेचण लग गए ने महातर नहीं रहे प्रेजिडेंट और नतीजे दे तौर ते नवें नूं फिक्र है कि उहदा सौदा विखे पर पाकिस्तान और टर्की उह तां ज़ाहर है खलोते ने पर हुण उहनां दे अपने चैलेंजेस भी ने सो उहनां ने इस सारे नूं जदों के ईवन
मिडल ईस्ट के हवाले जो चाइना का क्राइसिस आया ते इधर यूएई होए सऊदी उन्होंने उत्ते अमरीकन प्रेशर है कि भाई तुसी साढ़े नाल खलोवो उन्होंने ऑलरेडी चाइना नाल एग्रीमेंट साइन किए हुए ने जो कुल मिला के असी समझते हैं कि उन्होंने अपना हिंदुत्वी एजेंडा और एंटाई इस्लामिक एंटाई माइनोरिटी लाइन बराबर जारी रखा हुआ है और इस सैगमेंट के क्लोजिंग बेशक अज असी पहला सैगमेंट घलूकारे नूं समर्पित किया है अपने दर्शकों दी लिखतां तो नहीं पढ़ पावांगे अगले दो दिन भी पर असी संभाल रहे हैं जो ही असी अगला हफ्ता जिहड़ा शुरू करांगे उहदे च असी जिहड़े बाकी इशूज ने उन्हां नूं हाईलाइट करांगे अज मैं वह नज़म जिहड़ी के 8 जून नूं या 9 जून नूं मैनूं एग्जैक्ट नहीं अफजल एहसन रंधावा पाकिस्तानी पंजाबी शायर जिहड़े हुणे ही शायद उन्हां नूं 2 साल होए ने चढ़ाई कीते है इस दुनिया तो जा चुके ने पर जदों असी इस दौर दियां क्लासिक जिहड़ियां क्रिएशन्स ने लिखतां जिहड़ियां कहानियां जां नज़मां दी दुनिया च इस दा कोई मुकाबला नहीं है और ये जदों अफजल एहसन रंधावा हालात नॉर्मल होण तों बाद पंजाब भी आए पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाले च उन्होंने अपनी इस नज़म रोंदे ही रहे और वीडियो भी अवेलेबल है उन्होंने कहा भी मैं जो ये लिखी है नजम उदो भी मैं रो रो के ही लिखी है और यही नहीं भी समुची सिख कौम की पीड़ उन्होंने महसूस किया है उदे च होप भी है सिख हिस्टरी की सैलीब्रेशन भी है और जाहिर है कि जो उन्होंने अफजल एहसन रंधावा किसी ने कहा पटियाले के जी असी हमेशा शुक्र गुजार रहेंगे कि तुसी जिहड़ा एक मुसलमान होने के नाते भी ये पीड़ कोई कहिंदे किहड़े मैं भी सिख है तुसी सानू ना बाहर कढ़ो मैं असी बाबा बुढ़े कहिंदे आ बाबा बुढ़ा साडा वडेरा जाहिर है बाबा बुढ़ा रंधावा कलैन दे नाल उहनां दा संबंध सी पर मैं ये समझदा हां कि ये जिहड़ी पीड़ नूं महसूस करना है इहदे लई इंसानियत चाहीदी है और जिहड़ा शायर है जिस शायर दे अंदर शायर वैसे भी हर चीज नूं इमेजिन करदा है अखां नाल देख भी रहा है इस नजम च मैं समझदा भी अज भी 30 साल बाद भी जा 36 साल बाद भी इहो जिहे लोग तुहानूं सिखां च मिल जाणगे इहनां अच्छा जी सानूं तां पता ही नहीं सी ये होया अच्छा उदों ही इस किस्म दे सी पर इन्नी एक्यूरेट जानकारी बिलकुल ठीक समझ भारतीय नीतियां दी और संत जरनैल सिंह पिंडरांवाले उहनां दा स्टांस मैं समझदा भी कोई नजम होर लिखत इहदे नेड़े तेड़े भी नहीं है भावें असीं सांझियां सारियां कर रहे हैं और इहदे चो ईवन जिहड़ा उन्होंने उनवान दिता नजम का वह होप है ओड़क मुकेगी ये रात रात हनेरी हुंदी है रात डार्क हुंदी है चानण पौ फटाला होप हुंदी है और ये उदों लिख रहे ने जदों के चार चफेरा घलूकारा वापर रहा है सिख बिलकुल जिहड़े ने अनसर्टेनिटी च ने भी साडे नाल की हो रहा है ते वह इहदा उन्होंने मैटाफर इस्तेमाल किया एक मुसाफर जिहड़ा तुरिया जा रहा है उस नूं एड्रेस करके सुन राहिया करमा वालिया मैं बेकरमी दी बात मेरा चढ़दा सूरज डुब्या मेरे दिन नूं खा गई रात मेरी सावी कुख जन्मा चुकी जेड़े गुरु सियाने वीर अज तपदी पट्ठी बन गई ते उहदी वेख असीर अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी सावी कुख अखीर विच फुल्लां वांगू खिड़ पए मेरे शेर जवान ते पीर अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी महकां वंडदी कुख अज मेरे थणां चो चुंघ दे मेरे बच्चे लाऊ ते दुख अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी सत समुंदर अख अज चली जाए ना जग तो मेरे शहीदां वाली दख अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी चूड़े वाली बां अजे विच शहीदी झंडिया है मेरा झंडा तां उन्हें मैं इन एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता कि उदा एक एक लफज अपने आप दे विच जिथे वो अपने उस पीड़ नूं बयान कर रहे ने उत्थे उस धरती दे उत्ते किवें मेरी सावी कुख जन्मा चुकी जिहड़ी गुरु सियाणे वीर जिन्हें जिन्हां कुखां ने गुरु जम्मे ने सियाणे जम्मे ने
बहादुर जमने ने, बेशक अज तपदी पठी है, चल रहा है जुलम दी पठी तपी हुई है, पर इस सारे दे विच जेड़ी मेरी कुख है, जिन्हें हमेशा वो जड़े जिन्होंने महक वंडी है, अज उस कुख चो, उस कुख दे, उस जिहड़ी अपागण दी थणा चो जो निकल रहा है, मेरे बच्चे लहू ते दुख अज जे कुछ चुंग रहे ने, चार चफेरा खून है और दुख है, अज मेरी अख दे विच इन्ने अथरू ने जिवें सत समुंदरा दा पानी होए, पर अज जिहड़ी मेरी शहीदा दी दख है, जिहड़े योधे ने उन्हां दी अज दुनिया उन्हूं झल नहीं सक रही, और इस सारे च अज भी जिहड़े शहीदी झंडे ने अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी चूड़े वाली बाह, अज विच शहीदी झंडिया है मेरा झंडा, तां अज तपदी पट्ठी बन गया मेरा सगले वाला पैर, अज वैरियां कढ वखाड़िया हाए पंज सदियां दा वैर। यह एक जुमले दे विच सारी पंज सदियां दी हिस्ट्री दा कहणी कि भाई ये पंज सदियां दा वैर जिहड़े ब्राह्मणवादी दिलां च पाल रहे सी, अज हरिमंदर ते फौजां चाढ़ के दरबार साहब दे टैंकां तोपां नाल अज वैरियां कढ वखाड़िया हाए पंज सदियां दा वैर, अज तपदी पट्ठी बन गई मेरी दुद्धा वंडदी छात, मैं अपनी रत विच डुब गई पुत्तर बार न मारी झात, के चार चफेरा खून ही खून है, अज तपदी पट्ठी बन गया मेरा मक्खण जिहा शरीर, मैं कुख सड़ी विच सड़ मरे मेरा रांझा मेरी हीर। जिस पंजाब दी धरती दे प्रेम दे गीत ने, आ चार चफेरे लहू है पीड़ है और चार चफेरे वो हौके ने, अज तपदी पट्ठी बन गया मेरा डलका मारदा रंग, मैं मर जाने विच सड़ गया अज मेरा एक एक अंग, अज तपदी पट्ठी बन गई मेरे वेड़े दी हर इट, जिथे दुनिया मत्था टेक दी ओ बूटा छड़ी पिट। ए हरिमंदर दी सरदन कि जिथे सिर झुकदे सी अज फौज दे उन्हां फौजियां ने शूज दे नाल उस पवित्र मुकद्दस थां नूं पिट दित्ता है, मेरे बुरज मुनारे ढा दित्ते, ढा दित्ता तख्त अकाल, मेरा सोने रंगा रंग अज मेरे लहू नाल नालो लाल, मेरे खुथियां टैंकां मीडियां, मेरी लूही बंबां गुत, मेरे कुछड़ अन्नियां गोलियां पुन सुट्टे मेरे पुत, मेरा सालू रात सुहाग दा होया इदा लीरो लीर, जिवें किरची किरची हो गई मेरी शीशे दी तस्वीर। हुण इह है बुरज मुनारे अकाल तख्त दा टाणा, ढा दित्ता तख्त अकाल, मेरा सोने रंगा रंग अज, क्योंकि सोने दे उपर जिहड़े ने मीनार ने कलश ने उह सारे नूं जिहड़ा उह लहू नाल लालो लाल, मेरी खुथियां मेरे खुथियां टैंकां मीडियां, टैंक दरबार साहब च वही ने जिवें उह जिहड़ियां ने मेरियां मीडियां मेरे वालां नूं खिच रहे ने, मेरे खुथियां टैंकां मीडियां, मेरी लूही बंबां गुत, चार चफेरे बंब चल रहे ने, तोपां चल रहियां ने, मेरे कुछड़ अन्नियां गोलियां पुन सुट्टे मेरे पुत, मेरा सालू रात सुहाग दा होया इदा लीरो लीर, जिवें किरची किरची हो गई मेरी शीशे दी तस्वीर। हुण उन्होंने संत जरनैल सिंह पिंडा वालियां नूं जिहड़ी ट्रिब्यूट दित्ती है उह बड़ी यूनीक है, मेरा शेर बहादुर सूरमा जरनैलां दा जरनैल, उस मौत व्याई हस के उदे दिल ते रता ना मैल, पर कोई ना उनू बोड़िया उनू वैरियां मारिया घेर, उंज डके रह गए घरां विच मेरे लखां पुत्तर शेर, सुन राईया करमां वालिया इस बेकरमी दी बात, मेरा चढ़दा सूरज डुब्या मेरे दिन नू खा गई रात। सारा पंजाब बंद है, जरनैल सिंह डटे हुए ने जरनैलां दे जरनैल, पर उन्हां तक कोई पहुंच नहीं सकदा, मेरा शेर बहादुर सूरमा जरनैलां दा जरनैल, उस मौत व्याई हस के उदे दिल ते रता ना मैल। यह है एक शख्सियत नूं बयानना निर्मल, जिन्हों असीं कहिंदे निर्मल कि कोई जिहड़ा है सचमुच दे संत, मेरे लूं लूं चो पई वगदी
ਭਾਵੇਂ ਲਹੂ ਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨਹਿਰ ਮੈਂ ਅਜੇ ਜਿਉਂਦੀ ਜਾਗਦੀ ਮੈਂ ਚੱਲ ਗਈ ਸਾਰਾ ਕਹਿ ਇਹ ਹੈ ਹੋਪ ਕਿ ਭਾਈ ਜੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰਹ ਚੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੋਮ ਚੋਂ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਤਤੀਰੀਆਂ ਖੂਨ ਦੀ ਨਹਿਰ ਵਗ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਨੂੰ ਚੱਲ ਲਿਆ ਮੈਂ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਵੱਢਣ ਅੱਠੇ ਪੈਰ ਭਾਵੇਂ ਦੇਣ ਤਸੀਏ ਰੱਜ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਰੱਜ ਪਿਆਵਣ ਜ਼ਹਿਰ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਆ ਦੇਣ ਤਸੀਏ ਦੇਣ ਅੱਠੇ ਪੈਰ ਵੱਢਦੇ ਰਹਿਣ ਮੈਂ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਵੱਢਣ ਅੱਠੇ ਪੈਰ ਭਾਵੇਂ ਦੇਣ ਤਸੀਏ ਰੱਜ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਰੱਜ ਰੱਜ ਪਿਆਵਣ ਜ਼ਹਿਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਸਾਗਰ ਜ਼ੋਰ ਦਾ ਹਰ ਬਾਂਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਪਿੰਡੋ ਪਿੰਡ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹਿਰੋ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਵੇਖ ਲੈ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਵਰਕਾ ਪੜ ਜਦੋਂ ਭਾਰੀ ਬਣੀ ਹੈ ਮਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਆਏ ਚੜ ਇਹ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ ਲੈ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਜਾਇਆਂ ਦਾ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਵੇਖ ਲੈ ਤੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਵਰਕਾ ਪੜ ਭਾਵੇਂ ਜਦੋਂ ਭਾਰੀ ਬਣੀ ਹੈ ਮਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਆਏ ਚੜ ਇਹ ਹੁਣ ਅਲੰਕਾਰ ਮਾਂ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕੀ ਉੱਥੇ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਭਾਰੀ ਬਣੇ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਫਿਰ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਨੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਉਹ ਚੜ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਪੜ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਮਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਪੜ ਕਿਸ ਦਿਨ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰੱਖਿਆ ਮਾਣ ਪੜ ਲੈ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣ ਰਾਈਆ ਰਾਏ ਜਾਂਦਿਆਂ ਤੂੰ ਲਿਖ ਰੱਖੀ ਇਹ ਬਾਤ ਮੇਰਾ ਡੁੱਬਿਆ ਸੂਰਜ ਚੜੇਗਾ ਓੜਕ ਮੁੱਕੇਗੀ ਇਹ ਰਾਤ ਇਹ ਹੈ ਹੋਪ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਰਾਈਏ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤਾ ਜੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਹ ਵਾਪਰ ਗਿਆ ਪਰ ਇਹ ਜਾ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਦਾ ਜਾ ਰਾਈ ਹੈ ਸੁਣ ਰਾਈ ਹੈ ਰਾਹੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਤੂੰ ਲਿਖ ਰੱਖੀ ਇਹ ਬਾਤ ਇਹ ਗੱਲ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲਿਖਾ ਲਓ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖ ਲਈ ਮੇਰਾ ਡੁੱਬਿਆ ਸੂਰਜ ਚੜੇਗਾ ਓੜਕ ਮੁੱਕੇਗੀ ਇਹ ਰਾਤ ਉਸਦੇ ਲੈਸਨ ਰੰਧਾਵਾ ਜੀ ਅੱਜ ਜੰਨਤ ਚ ਨੇ ਰੱਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਔਰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਨਜ਼ਮ ਨੇ ਜੋ ਥਾਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਉਸਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਪੈਰੋ ਨਹੀਂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏ ਹੋਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਸੋ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਮਿਊਜ਼ੀਕਲ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵਿਊਅਰਸ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਤੇ ਸੁਝਾਅ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਭੁੱਲਣਾ ਸਾਡੇ ਇਸ ਪਤੇ ਤੇ sosshl.tv ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪੁਨਰ ਸੁਣਾ ਗਿਆ ਦੋ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ TV84 ਬੁਲਾ ਦਿਓ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ